तो दोस्तों जैसे आपका स्वागत है MP It's Creates में। देखिए मैं आपको आज आपको ये दिखाना चाहता हूँ, फेविकॉल और तेल को मिक्स करें तो वो ऐसा लगता है, लेकिन इसका आप स्लाइम भी बना सकते हैं। इसको थोड़ा सा हम बॉईल करिए और एक बोतल में डाल दीजिए, फ्रीज़र में रख के पूरा एक दिन फ्रीज़र में रखना है। और उसके बाद इसे नीचे मतलब दोबारा बॉईल करना है और दोबारा फ्रीज़र में रखना है। उसके बाद अपने रेफ्रिजरेटर में आप रख के इसे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ये बिल्कुल असली स्लाइम लगेगा। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ऐसा होगा। इस बोतल में मैंने अभी ये पैक करके रखा है, ये अभी लिक्विड है। थोड़े दिनों बाद मैं आपको एक वीडियो सेंड करूँगा। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो अच्छी बात है, आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा जब मैं वीडियो अपलोड करूँगा। आप पे वीडियो अपलोड होते ही आपको पता चल जाएगा कि स्लाइम कैसी थी। थैंक यू दोस्तों।